Hi friends, my name is Harsh Parashar and my topic is data structure of file system. So, first of all, we discuss about operating system. And operating system is a software that allows a user to run other applications on the computing device. The operating system manages a computer's hardware resources, including input devices such as keyboard and mouse, output devices such as display, monitor, printer, and scanner, network devices such as modem, routers, and network connections, storage devices such as internal and external devices. हाँ तो ऑपरेटिंग सिस्टम एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो कि एप्लीकेशंस को रन करने के लिए एक प्लेटफॉर्म देता है कंप्यूटर को. हाँ तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो इनपुट डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस, नेटवर्क डिवाइसेस और स्टोरेज डिवाइसेस को रन करने के लिए और सेपरेट करने के लिए ये यूज़ में आता है. ठीक है, नेक्स्ट है फाइल सिस्टम. A file system is a method and data structure that an operating system uses to keep track of files on a disk or partition. That is the way the files are organized on the disk. Four file system in FAT, FAT16, FAT32, FAT64 or NTFS. A file system. File system एक ऐसी method है जो कि एक track रखता है. एक ट्रैक रखता है कि है ना कौन सी चीज़ कहाँ पे स्टोर होगी, कौन सी फाइल्स के कितने कितने पार्टीशन होंगे और कौन सी चीज़ कहाँ पे स्टोर होगी. ये चार टाइप के होते हैं, FAT16, FAT32, FAT64 और NTFS. ओके, अब हम देखेंगे कि FAT होता क्या है. अब FAT का फुल फॉर्म होता है फाइल एलोकेशन टेबल. अब FAT सिस्टम इज डेवलप्ड फॉर हार्ड डिस्क दैट ओरिजिनली यूज्ड 12 और 16 बाइट्स for each cluster entered in the file allocation table. Second, it is used by the operating system to manage files on hard drives and other computer systems. It is also used to store file information and extend the life of hard disks. FAT was designed to support hard drives. The earlier FAT 12 has a cluster address to 12-bit values अप टू 407 एट क्लस्टर्स. अब फाइल एलोकेशन टेबल हम तब यूज़ करते हैं जब हमको किसी भी चीज़ को फाइल की स्टोरेज को बढ़ानी हो या फिर उसकी लाइफ टाइम बढ़ाना हो, तो उसके लिए हम F18 का यूज़ करते हैं. अब इसका फर्स्ट होता है FAT16, 16 बिट एलोकेशन टेबल. ठीक है, डेवलपर इनके हैं माइक्रोसॉफ्ट, IBM, डिजिटल रिसर्च एंड नॉवल. Maximum file size depends upon the volume size. If FAT16 is selected, the hard disk drive will be divided into 512 bytes, pieces called sectors. These sectors are grouped into large pieces called clusters. Due to design limitation, the maximum number of clusters that the FAT16 system can keep track of is 65535. Hard disk divide larger than 1.25 GB therefore become very inefficient storing data because large amount of hard disk drive spaces but occupied by the FAT show excellent performance in small hard drives that are less than 1.25. इसका मतलब ये होता है कि FAT16 उस जगह पे सबसे बेहतर काम करेगा, सबसे बेस्ट काम करेगा जहाँ पे जिस कंप्यूटर की और जिस फाइल की स्टोरेज 1.25 GB से कम हो, तो वहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस बहुत बेस्ट होगी. ये पहले FAT16 यूज़ किया जाता था, उसके बाद धीरे धीरे इसका डेवलपमेंट हुआ, उसके बाद FAT32 और 64 आ गए. FAT32. चूजिंग FAT32 एज फाइल एलोकेशन टेबल ड्यूरिंग फॉर्मेटिंग द डिस्क ड्राइव विल इनएफिशिएंटली मैनेजेस द वे ऑफ डाटा इज स्टोर्ड ऑन द हार्ड ड्राइव. FAT32 can and should be used for hard disk drive larger than 1.25 GB. Improved hard drive performance using FAT32 on large hard disk drive is the key advantage of selecting FAT32 and FAT16. FAT32, FAT16 के कुछ टाइम बाद आया. FAT32 और 16 में बस इतना सा डिफरेंस था कि FAT16 में स्टोरेज कम थी, तो जिससे कम वॉल्यूम वाली फाइल उसमें अच्छे से परफॉर्म कर पाती थी. लेकिन इसमें ऐसा हुआ है कि 1.25 GB के ऊपर की भी फाइल्स इसमें अच्छे से वर्क कर लेती है. तो FAT32 32 GB की
स्टोरेज आ गई थी, और इनकी परफॉर्मेंस को एनहेंस करने के लिए फैट 32 का ज़्यादा यूज़ होने लगा फैट 16 के मुकाबले। एक्सपर्ट एक्सटर्नल फाइल एलोगेशन टेबल, इसके प्रॉज है बिहेव्स एज अ फ्यूजन बिटवीन फैट 32 एंड NTFS बाय प्रोवाइडिंग प्रैक्टिकली अनलिमिटेड फुल फाइल साइज एंड पार्टीशन साइज। इसके कौन से माइक्रोसॉफ्ट रिस्ट्रिक्ट्स इट्स यूजेस बाय लाइसेंस ऑब्लिगेशंस यूसेज यूज्ड विद एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव्स और फ्लैश ड्राइव्स ऑफ यू वांट टू ट्रांसफर फाइल्स फाइल लार्जर देन 4GB ऑलवेज प्रिफर एक्सपैट और फैट 32 इफ द ऑपरेटिंग सिस्टम सपोर्ट्स इट। एक्सपैट जो है वो उसके यूसेज ये है कि उसको हम कभी भी जब भी यूज़ करेंगे तो उसको हम एक्सटर्नल ड्राइव के साथ या फिर ज़्यादा फाइल की साइज़ इसमें यूज़ हो सकती है। NTFS की कंपैटिबिलिटी ये है कि ये विंडोज़ में, मैक में, लिनक्स में और माइक्रोसॉफ्ट एक्सबॉक्स वन में इसका यूज़ हो सकता है। इसके प्रॉन्स ये है कि इन एग्जिस्टेबल लिमिट्स फॉर द फाइल एंड पार्टीशन साइज इसकी ज़्यादा होती है। कौन से इसके ये हैं कि लिमिटेड क्रॉस प्लेटफॉर्म कंपैटिबिलिटी, इसकी यूसेज ये बेस्ट फॉर द इंटरनल हार्ड ड्राइव्स यूज्ड फॉर विंडोज सिस्टम ड्राइव एंड एनी अदर सिस्टम पार्टीशन विच मे बी यूज्ड टू इंस्टॉल सॉफ्टवेयर। आजकल NTFS ज़्यादा यूज़ किया जाता है फैट 13, 16 और 64 के मुकाबले। थैंक यू।